All right. Hello everyone. Hi. Okay. So this video is very serious, right? I was scrolling down Instagram. Obviously, no work to do. Haha. Right. And like recently, there has been a trend in India that you get most of the reels about that your second at the rate will get you this, your this at the rate will get you this, right? तो ये सब बहुत चल रहा है इंडिया में. तो उसी की वजह से मेरे इंस्टाग्राम फीड में थोड़ा फूड रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा आ रही हैं, राइट? सो बेसिकली है क्या कि क्योंकि फूड रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा आ रही हैं, तो उसी की वजह से क्रिंज फूड रिलेटेड चीज़ें भी बहुत ज़्यादा आ रही हैं, राइट? तो वही देख रहा था मैं. और एक वीडियो मतलब लाइक वन ऑफ दोज वीडियोज़ वॉज लिटरली लाइक इट वॉज किलिंग मी, राइट? सो आई डिसाइडेड टू मेक दिस वीडियो, राइट? मे बी एक दो लोग ही सही, बट थोड़ी सी अवेयरनेस तो होगी, राइट? सो लेट्स सी दिस फर्स्ट एंड देन मैं बताऊंगा, आई विल टेल यू दैट व्हाई इट्स रियली डेंजरस टू ईट सच स्टफ. तो भैया क्या बना रहे हैं? फायर पानी पूरी। क्या? फायर पानी पूरी। तो ये लोग जो खा रहे हैं, इसका नाम इन्होंने रखा है, जो शॉपकीपर है, सेलर है, जो भी है, वेंडर है, इसने इसको बोला है फायर पानी पूरी, राइट? शुरुआत में क्या रहेगा कि ये नॉर्मल उसकी तरह बनेगा, पानी पूरी की तरह, राइट? बट लेट्स सी व्हाट ही एड्स, द कंपोनेंट्स दैट ही एड्स, राइट? इसमें आ गया सेव। सेव। हल्का सा इसमें और डाल देंगे मीठा चटनी। इसमें भी अभी तक सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, कुछ भी ऐसा ट्रिगरिंग चीज़ नहीं डाली गई है. ये रहा फायर। ये क्या है भैया? कपूर डलता है। अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने डाला है इसमें कपूर, राइट? कैम्फर, बेसिकली कैम्फर, कैम्फर जो भी इसको बोलते हैं, कैम्फर बोलते हैं मेरे हिसाब से. तो बेसिकली ही एडेड कैम्फर टू इट, राइट? नाउ another, let's just continue watching, right? Let's see what happens. Then he lights it on fire and it is still burning, and he, like that, the person actually eats that, right? So now most of you can ask, like, what is the problem, where is the problem, right? So the problem is with camphor only. Like, camphor is actually poisonous. It's not to be eaten, right? In any form, in any form. You might have heard that inhaling the fumes that are caused by camphor are also really harmful for lungs, right? That's one thing. But eating camphor as a whole is actually not advisable. It's harmful. Let me give you some facts here. We'll search. Can we, okay, can we eat camphor? Camphor is unsafe when taken by mouth by adults. So it's not just it's not, it's like it's dangerous for kids only. It's dangerous for adults as well. Ingesting camphor can cause severe side effects, including death, guys, including death. Right? I can understand that you can put up a point कि वीडियो के अंदर काफ़ी कम क्वांटिटी में था, तो मे बी इट्स नॉट डेडली. बट अल्टीमेटली एक चीज़ जिसको नहीं खाना चाहिए, उसको खाने का मतलब है कि तुम कहीं ना कहीं शरीर के साथ छेड़खानी कर रहे हो, राइट? गलत कर रहे हो, जो नहीं खाना चाहिए उसको खा रहे हो, राइट? तो बेसिकली यही अपील है कि यार अगर तुम फूड ब्लॉगिंग करते हो, राइट, तो बेसिकली कुछ भी फूड ब्लॉग मत करो. देख लो, तुम्हारे पास ऑडियंस है. द वीडियो हैज़ 82.3K लाइक्स. आई वोंट डिस्क्लोज द नेम ऑफ द क्रिएटर बिकॉज उसके बाद वो स्ट्राइक वगैरह का फालतू का सीन हो जाएगा. बट ठीक है, तुमने बनाई, अगर तुम मतलब देखेगा भी नहीं भाई, क्रिएटर तो देखेगा भी नहीं, इतना तुम फेमस भी नहीं है. हाँ, ठीक है. तो बेसिकली बात यहाँ पे सीरियसनेस इस चीज़ की है कि अगर तुम इफ़ यू आर एट अ नाइस पोजीशन, यू हैव ऑडियंस, यू हैव अ बेस जो बेसिकली तुम्हें देखता है और तुम्हें फॉलो करता है, तो बेसिकली थोड़ा सा मतलब क्या कहूँ मैं यार, थोड़ा वो हो जाओ ना यार, थोड़ा सीरियसनेस लाओ. फूड ब्लॉगिंग करनी है, नाइस, वेल एंड गुड, बट इतनी रिसर्च करना, इतना तो मतलब तुम्हारी मम्मी तुम्हें बता देंगी यार कि कपूर खाना नहीं चाहिए. कपूर तो लेजिट कोई भी बता देगा कि कपूर नहीं खाना चाहिए, जलता हुआ ही सही या जमा हुआ सही. भाई कपूर कैसे कोई खा सकता है? मतलब हिंदी में कपूर बोलते हैं ऐसे कैम्फर को. तो लाइक इट्स सो इडियोटिक मैन. सो या एक आध बंदा ही सही भाई, जो भी वीडियो देखे थोड़ा अवेयरनेस फैलाओ, आगे किसी को बताओ कि ऐसे ऐसे ये चीज़ें नहीं खानी चाहिए, ठीक है? तो यही था इस वीडियो का पर्पस, और कोई पर्पस नहीं है. एक चीज़ और, जो गिव अवे हुआ था 25 को करना था, 25 दिसंबर को, इट वॉज लाइक इट वॉज पोस्टपोन्ड बिकॉज आई गॉट इल, राइट? सो या the winner of the giveaway is Tejas, and he has been awarded 210 rupees gift voucher, e-gift voucher of Amazon. So congratulations Tejas. It was not on time, but yes, it has been awarded. So yeah, that's for the updates, and yeah, see you guys in the next video. Thank you, bye bye.